Assalamu alaikum. Today the topic of our discussion is कार्डिक साइकिल. हमने देखना है कि कार्डिक साइकिल क्या चीज़ होती है. अब कार्डिक साइकिल जो है वो बेसिकली दो इवेंट्स पे डिपेंड करता है. एक इलेक्ट्रिकल इवेंट होता है और उसी के साथ ही मैकेनिकल इवेंट हो रहा होता है. इलेक्ट्रिकल इवेंट में हम जिस तरह इलेक्ट्रिकल नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि अमूमन इसमें बिजली होगी तो इसमें करंट होता है. करंट कौन प्रोड्यूस कर रहे होते हैं? हमारे पास नोड्स प्रोड्यूस कर रहे होते हैं. कौन कौन से नोड्स होते हैं? ऐसे नोड है, ए बी नोड है, बंडल ऑफ इससे और परकंजी फाइबर्स हैं. ये मैं आपको वेरी फर्स्ट डे ये चीज़ बता रहा था. मैं इसकी दोबारा आपको पिक्चर दिखा देता हूँ. ये कल भी मैंने दिखाई थी. अब ये हमारे पास इलेक्ट्रिकल इवेंट्स हैं. इलेक्ट्रिकल इवेंट्स में क्या चीज़ है? सबसे पहले ऐसे नोड है. ऐसे नोड फायरिंग करता है हमारे पास एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड पे. एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड फायरिंग करता है बंडल ऑफ फिश पे एंड देन परकंजी फाइबर्स पे. ठीक है, ये कौन से हमारे पास हो गया? ये हो गया इलेक्ट्रिकल इवेंट. इलेक्ट्रिकल इवेंट के साथ ही हमारे पास एक इवेंट चल रहा होता है जिसको हम कहते हैं मैकेनिकल इवेंट. एक चीज़ मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको. चलें, वो मैं दिखा रहा था आपको इवेंट्स. सबसे पहले हमारे पास इलेक्ट्रिकल इवेंट होता है. इलेक्ट्रिकल इवेंट्स होता है. इलेक्ट्रिकल इवेंट्स के बाद मैकेनिकल इवेंट्स होते हैं. अब मैकेनिकल इवेंट्स में क्या चीज़ होती है हमारे पास? सबसे पहले पी वेव है, दैन उसके बाद क्यू आर एस कम्प्लेक्स है, और दैन टी वेव है, और दैन यू वेव है. अब मैं इसको ड्रा करता हूँ. अच्छा, लेट्स सपोज ये हार्ट है. मैं अमूमन हार्ट इसी तरह ड्रॉ करता हूँ. ये हमारे पास राइट एट्रियम है. राइट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, देन उसके बाद लेफ़्ट एट्रियम, देन उसके बाद लेफ़्ट वेंट्रिकल्स. ठीक है, तो नॉर्मली ब्लड जो है वो सुपीरियर वेना केवा से आता है राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल्स में, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में, यहाँ पे आ जाता है लंग्स. ठीक है, लंग्स आ गए. लंग्स के बाद लेफ़्ट एट्रियम में कौन लेके जा रही है? पल्मोनरी वेन. ठीक है, और उसके बाद लेफ़्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में. एओर्टा जो है ये सिस्टमिक सर्कुलेशन होती है, और वेंट्रिकल्स जो हैं. अब यही जो इवेंट्स हैं यही हमारे पास होंगे ईसीजी में. अब लेट्स सपोज हम ईसीजी बनाते हैं. इसको रिमूव करते हैं. इसको रिमूव करके ईसीजी बनाते हैं. ईसीजी ये हमारे पास पी वेव है, क्यू आर एस कम्प्लेक्स है, क्यू आर एस और टी. ठीक है, पी क्यू आर एस और टी. ठीक है, अब मैंने वो ऊपर इसी के ऊपर ही मैं पिक्चर बना देता हूँ एट्रियम की. ये आ गया राइट एट्रियम, ये आ गया राइट वेंट्रिकल, ये आ गया लेफ़्ट एट्रियम, ये आ गया लेफ़्ट वेंट्रिकल्स. ठीक है, उसके बाद इसमें क्या चीज़ है? जब एट्रियल डीपोलराइजेशन होगी, नॉर्मली जिस वक्त एट्रियल डीपोलराइजेशन होगी उस वक्त हमारे पास पी वेव होगी. पी वेव क्या है? एट्रियल डीपोलराइजेशन.
एट्रियल डीपोलराइजेशन है पी वेव। देन उसके बाद QRS कम्प्लेक्स क्या है, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन है, ठीक है। यानी QRS कम्प्लेक्स उसमें क्या होगा, हमारे पास ब्लड आया एट्रिया से गया वेंट्रिकल में, तो एट्रिया जैसे डीपोलराइज होगा तो उसमें हमारे पास पी वेव होगी। देन QRS कम्प्लेक्स होगा, QRS कम्प्लेक्स जो होता है वो होता है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन स्टार्ट हो जाती है, और टी वेव होती है वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन। ये नॉर्मली एक हमारे पास CCG वेव होती है। ये मैं आपको इधर से पढ़ा देता हूँ। सबसे पहले हम हार्ट वेव्स देख लेते हैं। ये ECG थी, उसके साथ ही हार्ट वेव्स होती है। ये अब मेरे पास एक टेबल है, ये मैंने फर्स्ट एड बुक है उससे टेबल लिया है। उसमें हमारे पास 3 चीज़ें आ रही हैं, बल्कि 4 चीज़ें आ रही हैं। सबसे नीचे हमारे पास ECG है। ECG में जिस तरह मैंने आपको ड्रा करके बताया कि पी वेव है, QRS कम्प्लेक्स है और टी वेव है। देन उसके बाद ए वेव है, ये ऊपर इसके JVP पल्स आ गई है, ये JVP पल्स आ गई है। इसमें ए वेव है, C वेव है, X है और V और Y है। JVP पल्स क्या चीज़ होती है? JVP पल्स वो होती है, इसको नाम इसका होता है जुगुलर वीनस पल्स। जुगुलर हमारी शारक होती है जो कि ब्लड को लेके सुपीरियर वेना केवा में आती है फ्रॉम द ब्रेन, ठीक है। इसकी पल्स नॉर्मली मेजर किस में होती है, राइट हार्ट फेलियर में। जो कंजस्टिव कार्डिक फेलियर के पेशेंट्स होते हैं उनमें ये चीज़ होती है। ये JVP होगी, साथ में हमारे पास CCG होगी और उसके ऊपर हमारे पास हार्ट साउंड्स होंगी। मैं JVP भी अभी करवाता हूँ। सबसे पहले मैं हार्ट साउंड दिखाना चाह रहा हूँ। इसमें हमारे पास जब ब्लड आता है उसको हम डायस्टोलिक फेज कहते हैं। फिर उसके बाद जैसे 2 चीज़ होती हैं, एक सिस्टोलिक होता है और डायस्टोलिक होता है। सिस्टोलिक क्या होता है, जब हार्ट पंप कर रहा है, हार्ट पंप कर रहा है उसको हम सिस्टोलिक फेज कहेंगे, और जिस वक्त हार्ट रिलैक्स कर रहा है उसको हम डायस्टोलिक फेज कहेंगे। S1 क्या चीज़ होगी, S1 में हमारे पास माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज होंगे और लाउडेस्ट और माइट्रल वाल्व होगा, ठीक है। S1 क्या चीज़ होगी, जिस वक्त हमारा एट्रिया और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उस वक्त S1 होगी। S2 क्या होगा, एओर्टा और पल्मोनरी वाल्व जिस वक्त क्लोज होंगे उस वक्त S2 होगी। अब ये 3-4 चीज़ें इकट्ठी आ गई हैं, इससे आपने कंफ्यूज नहीं होना, मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। पहले जिस तरह इसकी सिमेट्री है, हम पहले हार्ट साउंड्स करते हैं, फिर उसके बाद हम JVP करेंगे और देन उसके साथ कार्डिक साइकिल हम करेंगे। S1 क्या चीज़ होती है, अब लेट्स सपोज ये मैं अपना दोबारा हार्ट बनाता हूँ। अब मैं आपको S1 और S2 बता रहा हूँ। क्या चीज़ बता रहा हूँ, S1, S2, S3 और S4। S1 और S2 जो है वो नॉर्मल होती हैं, फिजियोलॉजिकल हैं। S3 जो है ये अडल्ट्स में एजड लोगों में और चिल्ड्रन में नॉर्मल होती है, अडल्ट्स में ये एबनॉर्मल होती है। और S4 जो होती है ये एबनॉर्मल होती है। यानी इसको मैं क्रॉस लगा देता हूँ। जो एबनॉर्मल हैं, जो नॉर्मल हैं वो कौन कौन सी है, फिजियोलॉजिकल S1 है और S2 है। और S3 जो है वो किस में होती है, वो हमारे पास चिल्ड्रन में और एजड पीपल में होती है। और S4 जो है ये टोटली एबनॉर्मल है, किसी में नहीं होती। ये अगर जिसमें S4 साउंड प्रोड्यूस हो, इसका मतलब है कि वो पेशेंट जो है वो पैथोलॉजी है, उसमें कोई हार्ट का इशू चल रहा है। अब ये हार्ट आ गया है, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ़्ट एट्रियम, लेफ़्ट वेंट्रिकल्स, ठीक है। अब इसके दरमियान ये क्या चीज़ है, ये है माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व। ये ट्राइकस्पिड है राइट साइड पे, ट्राइकस्पिड। ये क्या है, माइट्रल या बाइकस्पिड, माइट्रल वॉल, ठीक है। राइट साइड पे ट्राइकस्पिड, लेफ्ट साइड पे माइट्रल। ये कौन सा है, पल्मोनरी जो हमारे पास लंग्स में लेके जा रहा है, और ये कौन सा है, एओर्टिक। अब S1 क्या होगी, ऊपर हमारे पास क्या चीज़ है, ट्राइकस्पिड और माइट्रल है। जब ट्राइकस्पिड और माइट्रल हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो क्या कौन सी हार्ट प्रोड्यूस होगी, हार्ट साउंड S1 प्रोड्यूस होगी। जब एओर्टा और पल्मोनरी कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, S2 प्रोड्यूस होगी। अब यही चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं। अब वो क्या कहना चाह रहा है कि S1 प्रोड्यूस माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोजर। जो ऊपर वाल्व पड़े हैं उनके क्लोजर की वजह से हमारे पास S1 होगी, लाउडेस्ट है माइट्रल वाल्व।
और S2 क्या होगी, एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व क्लोजर, जो नीचे वॉल पड़े हैं वो क्या होगी, और ये लाउडेस्ट एट थर्ड अपर स्टर्नल बॉर्डर। ये आपको इतना रखने की ज़रूरत नहीं है कि लाउडेस्ट किस जगह पे होगी, बस आपने ये याद रखना है कि S1 किस वजह से होगी, माइट्रल और ट्राइकस्पिड की जो ऊपर पड़े हैं, और S2 होगी। अब S3 किस में होगी, S3 होगी अर्ली डायस्टोलिक ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज, यानी जब हमारे पास ये वेंट्रिकल है, ये वेंट्रिकल है, ठीक है, ये वेंट्रिकल जिस वक्त रैपिड फिलिंग होगी, इसके अंदर रैपिड फिलिंग होगी, ब्लड रैपिड आएगा, नॉर्मली तो रैपिड नहीं आता, नॉर्मली तो क्लोजर होता है। तो S1 और S2 तो हमारे पास समझ आ गई कि S1 होगी माइट्रल के साथ, माइट्रल और ट्राइकस्पिड के साथ, और S2 होगी एओर्टिक और पल्मोनरी के साथ। अब रैपिड राइट वेंट्रिकुलर फिलिंग जिस वक्त हमारे पास होगी, राइट वेंट्रिकल जिस वक्त फिलिंग होगी, उसमें हमारे पास कौन सी होगी, S3 हार्ट साउंड होगी, S3 हार्ट साउंड होंगी। वो क्या बता रहे हैं, इन अर्ली डायस्टोलिक ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज बेस्ट स्टार्ट एट अपेक्स विद पेशेंट इन लेफ्ट लेटरल एसोसिएटेड विद इंक्रीज फिलिंग प्रेशर्स। किस किस में रैपिड फिलिंग प्रेशर होता है, माइट्रल रिगर्जिटेशन में, एओर्टिक रिगर्जिटेशन में, हार्ट फेलियर में और थायरोटॉक्सिकोसिस में, और मोर कॉमन इन डायलेटेड वेंट्रिकल्स बट कैन बी नॉर्मल इन चिल्ड्रन, यंग अडल्ट, एथलीट एंड प्रेगनेंसी। मैंने जैसे बताया कि नॉर्मल एडल्ट्स में ये पैथोलॉजिकल होगी। पैथोलॉजिकल किस किस में होगी, माइट्रल रिगर्जिटेशन, एओर्टिक रिगर्जिटेशन, हार्ट फेलियर और थायरोटॉक्सिकोसिस। नॉर्मल किस में होगी, बच्चों में, क्योंकि उनके बच्चों में एडल्ट की निस्बत ज़्यादा ब्लड प्रेशर होता है तो वो रैपिड वेंट्रिकल फिलिंग करेंगे। उसके साथ यंग एथलीट्स में, यंग अडल्ट्स में, एथलीट्स और प्रेगनेंसी में ये नॉर्मल होगी। बाकी जो हमारे पास एडल्ट्स हैं उनमें ये अब नॉर्मल होगी। यानी नॉर्मल मैंने आपको बताया S1 और S2 प्रेजेंट होती हैं, S3 और S4 जो है ये पैथोलॉजिकल हैं। मगर S3 में भी वो कह रहा है कि ये प्रेगनेंसी में, यंग अडल्ट्स में और एथलीट्स में ये कॉमन होगी। अब S4 क्या होती है, लेट डायस्टोलिक क्लिक, टर्बुलेंस कॉज बाय ब्लड एंटरिंग स्टिफेंड लेफ्ट वेंट्रिकल, बेस्ट हार्ट एट अपेक्स विद पेशेंट इन लेफ्ट लेटरल डिक्यूबिटस पोजीशन, हाई एट्रियल प्रेशर एसोसिएटेड विद वेंट्रिकुलर नॉन कंप्लायंस, हाइपरट्रॉफी, कंसिडर्ड एबनॉर्मल इफ पाल्पेबल, कॉमन इन ओल्डर अडल्ट्स। यानी ये हमारे पास क्या चीज़ होती है, एबनॉर्मल होती है और ओल्डर अडल्ट्स में ये कॉमन होती है। मतलब ये कि ये एक पैथोलॉजिकल हार्ट साउंड है, इसको हम एट्रियल गैलप भी कहते हैं, एट्रियल किक कह रहे हैं, सॉरी एट्रियल किक कहते हैं। इसमें क्या होगा कि लेफ्ट वेंट्रिकल स्टिफेंड होंगे और उसमें एकदम ब्लड आएगा जिसकी वजह से ये हार्ट प्रोड्यूस हो रही है। हमने कौन कौन सी हार्ट साउंड पढ़ी, S1 हो रही है माइट्रल और ट्राइकस्पिड की वजह से, S2 हो रही है हमारे पास एओर्टिक और पल्मोनरी की वजह से, S3 हो रही है रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से, इट इज़ ड्यू टू कॉमन इन एट्रियल रिगर्जिटेशन, माइट्रल रिगर्जिटेशन, एट्रियल रिगर्जिटेशन, एओर्टिक सॉरी, और हार्ट फेलियर और थायरोटॉक्सिकोसिस। कॉमन किस में होगी, यंग बच्चों में होगी, एथलीट्स में होगी और प्रेगनेंसी में होगी। और S4 जो है वो एट्रियल क्लिक होती है और वो जो होती है वो टर्बुलेंस ब्लड फ्लो की वजह से होती है। 3 और 4 पैथोलॉजिकल हैं, 1 और 2 जो है वो फिजियोलॉजिकल हैं। ये हमने क्या देख लिया, S1 S2। फिर उसके बाद हम आते हैं जुगुलर वीनस पल्स की वजह से। जुगुलर वीनस पल्स क्या होती है, जिस तरह इसका नाम जाहिर है कि मैं इसको दोबारा अब ड्रा करके बताता हूँ। ये नॉर्मली हार्ट है, हार्ट में ब्लड आ रहा है सुपीरियर वेना केवा के थ्रू, ठीक है। सुपीरियर वेना किससे बनती है, इसमें ब्रेकियोसेफेलिक ट्रंक भी आ जाता है और यहाँ से जुगुलर वेनस भी आ जाती हैं, ठीक है। यहाँ से ये सारी ब्लड सप्लाई आ गई, इन्होंने मिलके बना। अब ये JVP है, ये हम अगर राइट एट्रियम या राइट वेंट्रिकल, राइट एट्रियम या राइट वेंट्रिकल में अगर कोई इशू है, ठीक है, ये हमारे पास बैक फायर करेगा, ठीक है। नॉर्मली ब्लड ने आगे जाना होता है, ये बैक फायर करेगा। नॉर्मली तो हमारे पास इस तरह ब्लड ने आगे आना चाहिए, मगर ये बैक फायर कर रहा है। इस बैक फायर की वजह से क्या होगा, जो हमारी JVP होगी वो रेज्ड हो जाएगी, ठीक है। JVP किस में रेज्ड होती है, ये रेज्ड होती है हमारे पास हार्ट फेलियर में,
HF, ठीक है। इसके 4 कंपोनेंट्स होते हैं। इसमें एक A वेव होती है, एक C वेव होती है, X डिसेंट होती है, V वेव होती है और Y वेव होती है। अब वो क्या कह रहा है कि A वेव जो होती है वो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन ज़ाहिर कर रही है। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन जो है ये वाली है। अब ये जो है ये A वेव है, जुगुलर की A वेव है। हार्ट ये साउंड कौन सी प्रोड्यूस कर रहा था? S1 कर रहा था, और इधर कौन सी है? ये A वेव है। अब उसके बाद V वेव क्या है? V वेव है राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। A वेव है एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन प्रोमिनेंट इन AV वाल्व डिसोसिएशन। कैनन A वेव एब्सेंट इन एट्रियल फिब्रिलेशन। उसके बाद C वेव। C वेव क्या है? राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन है। ये C वेव है। राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो है वो C वेव है। उसके बाद राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्शन है, क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व बल्जिंग इनटू एट्रियम। उसके बाद X डिसेंट है। डिसेंट का मतलब होता है कि नीचे की तरफ आना। अब इस वेव में हम देख रहे हैं कि X जो है वो नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये क्या चीज़ होगा? एट्रियल रिलैक्सेशन एंड डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व। एट्रियल की रिलैक्सेशन हो जाएगी और डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर रिजेक्शन फेज। रिड्यूस्ड एंड एब्सेंट इन ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन एंड राइट हार्ट फेलियर बिकॉज प्रेशर ग्रेडियंट आर रिड्यूस्ड। A वेव क्या होगा हमारे पास? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। C वेव क्या होगा? राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। X डिसेंट क्या होगा? एट्रियल रिलैक्सेशन। V वेव क्या है? इंक्रीज राइट एट्रियल प्रेशर ड्यू टू इंक्रीज वॉल्यूम अगेंस्ट ट्राइकस्पिड वाल्व, क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व। अगर हमारे पास राइट एट्रियम प्रेशर इंक्रीज होगा, राइट एट्रियल प्रेशर इंक्रीज होगा, तो हमारे पास क्या चीज़ हो जाएगी? V वेव हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद वाई डिसेंट्स क्या होगा? राइट एट्रियल एम्प्टिंग इनटू राइट वेंट्रिकल प्रोमिनेंट इन कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस एब्सेंट इन कार्डिक टेम्पोनाड। ये हो गया हमारे पास जुगुलर वीनस पास। कार्डिक में क्या होगा? P वेव होगी एट्रियल डिपोलराइजेशन की तरफ। यानी कि हमने सारी चीज़ें सिंक्रोनाइज़ करनी है। अभी आपको थोड़ी सी इशू होगा क्योंकि आज हम पहला लेक्चर ले रहे हैं, तो जो ही हम आहिस्ता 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 इसको क्लियर करेंगे। आज हमने 2 चीज़ें पढ़ी, हार्ट साउंड पढ़ ली हैं और साथ में हमने JVP पढ़ी है। मैं ECG फिर कल ही करवा दूंगा क्योंकि ये थोड़ी सी आपको ट्रिकी लगेगी। अभी फ़िलहाल आज हम S1 पढ़ते हैं और साथ में जुगुलर वीनस पल्स पढ़ते हैं मॉर्गन से। अच्छा, अब वो कह रहा है कि कार्डिक साइकिल क्या चीज़ है। कार्डिक साइकिल कैन बी डिफाइंड बाय बोथ इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इवेंट्स। इलेक्ट्रिकल इवेंट्स कौन से हैं? बिजली से वाज़ेह हो गया, इसमें SA नोड फायरिंग कर रहा है, देन AV नोड, देन बंडल ऑफ और परकंजी फाइबर्स। ये आपको दिखा देते हैं। ये हो गया, ठीक है। SA नोड है, SA नोड फायरिंग कर रहा है AV नोड की तरफ, AV नोड कर रहा है बंडल ऑफ में, और बंडल ऑफ जो है वो कर रहे हैं परकंजी फाइबर्स में। ये हमारे पास इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होगी। और मैकेनिकल एक्टिविटी में क्या है? राइट एट्रियम वेंट्रिकल की तरफ और लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड कर रहा है। उस पूरे इवेंट को हम मैकेनिकल कर रहे हैं। सिस्टोल क्या होता है? अब मैंने जिस तरह बताया कि 2 टर्म्स हम यूज़ करते हैं, सिस्टली और डायस्टली। अब इधर मैं लिखता हूँ, लाइन लगाता हूँ, सिस्टली है, ठीक है, और ये डायस्टली है, ठीक है। सिस्टली ने क्या करना है कि जब हमारे पास हार्ट में ब्लड इसने आगे पंप करना है, ठीक है, इधर से इधर, इधर से इधर। अब डायस्टली ने क्या करना है? डायस्टली ने फिलिंग करनी है। डायस्टली जो है वो रिलैक्सेशन फेस होती है। ये कॉन्ट्रैक्शन है, कॉन्ट्रैक्शन, ये क्या है? रिलैक्सेशन। ये रिलैक्सेशन फेज़ है, ये कॉन्ट्रैक्शन फेज़ है। ये कहना चाह रहे सिस्टली रेफर टू कॉन्ट्रैक्शन और डायस्टली रेफर टू रिलैक्सेशन। अब हमारे पास बड़ी कौन सी फेज़ होती है? सिस्टली बड़ी होती है या डायस्टली बड़ी होती है?
डायस्टली बड़ी होती है, क्योंकि सिस्टली ने नॉर्मल पंपिंग करनी है, पंपिंग करके ब्लड आगे दे देना है। डायस्टली में फिलिंग होनी है, तो डायस्टली जो है उसका एक्शन ज़्यादा होता है, वो तकरीबन 0.5 से 0.6 सेकंड के दरमियान होती है, और जो सिस्टली होती है वो 0.2 या 0.3 सेकंड तक होती है। तो हमारे हार्ट कार्डिक साइकिल में ज़्यादा जो लंबी फेज़ होती है वो डायस्टली की होती है। रेफ़र टू सिस्टली रेफ़र टू कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टली रेफ़र टू रिलैक्सेशन। उसके बाद मोस्ट डायस्टोलिक वेंट्रिकल फिलिंग अकर पैसिवली बिफोर एट्रियल कंट्रैक्शन ऑफ द एट्रियम नॉर्मली कंट्रीब्यूट 20-30 ऑफ वेंट्रिकल फिलिंग। 3 वेव्स कैन जनरली बी आइडेंटिफाइड ऑन एट्रियल ट्रेसिंग। अब ये जिस तरह मैंने आपको उधर पिक्चर दिखाई, इसमें ए सी वी फेज़ है। ये किस चीज़ की है? ये है जुगुलर वीनस पल्स की, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है जुगुलर वीनस पल्स शोइंग ए सी एंड वी वेव्स, ये नीचे जुगुलर वीनस पल्स है। सबसे ऊपर जो है वो हमारे पास ईसीजी है, और दूसरे नंबर पे आ गई हार्ट साउंड। S1 कौन सी साउंड है? माइट्रल और ट्राइकस्पिड कंट्रैक्शन, और एओर्टिक और पल्मोनरी कंट्रैक्शन को हम कहते हैं S2 हार्ट साउंड्स, ठीक है। फिर उसके बाद एओर्टिक प्रेशर है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर प्रेशर है, ये हम इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता साथ साथ करते जाएंगे। अभी हमने 2 चीज़ें आज के लिए करनी है, आज हमने JVP करनी है, और उसके साथ हमने S1 और S2 हार्ट साउंड्स कर लिए हैं। अब वो कह रहा है दी ए वेव इज़ ड्यू टू एट्रियल सिस्टली। एट्रियल जिस वक्त पंप करेगा उस वक्त हमारे पास जो वेव प्रोड्यूस होगी उसको हम ए वेव कहेंगे, ठीक है। ए वेव इधर हमारे पास मौजूद है, ये ए वेव है। ये किस वक्त प्रोड्यूस होगी? जिस वक्त हमारे पास एट्रियल जो है वो कॉन्ट्रैक्शन करेगा, उस वक्त हमारे पास ए वेव प्रोड्यूस होगी। द सी वेव कोइंसाइड विद वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। मैंने जिस वक्त आपको ये पिक्चर दिखाई है, अब इधर हम ड्रा करते हैं। नॉर्मली हम सिर्फ JVP में राइट साइड ही देखते हैं, लेफ़्ट साइड को हम इधर लिफ्ट नहीं कराते। मैं जो साइड हम देखनी होती है उसी को ही मैं दिखाता हूँ, राइट वेंट्रिकल्स, क्योंकि JVP हमारे पास राइट साइड ऑफ हार्ट पे होती है। अब वो कह रहा है राइट एट्रियल की कॉन्ट्रैक्शन हो रही है तो हमारे पास ए वेव है, और राइट वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन हो रही है तो हमारे पास सी वेव है, ठीक है। राइट एट्रियल की कॉन्ट्रैक्शन ए वेव, राइट वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन सी वेव। The C wave coincides with ventricular contraction and is said to cause by bulging of atrioventricular valve in the atrium. The wave is the result of pressure built up from venous return before the AV valve opens again. यानी प्रेशर जो बिल्टअप होगा वेनस रिटर्न का, वेनस रिटर्न किस में आएगी? राइट एट्रियम में आएगी। इसका जो प्रेशर बिल्टअप हो रहा है ना, इसका जो प्रेशर बिल्टअप हो रहा है राइट एट्रियम का, इसका जो प्रेशर बिल्ट हो रहा है, इसकी वजह से हमारे पास वी वेव आ रही है। ए वेव राइट एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से आ रही थी, सी वेव जो है वो राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से या वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन से, और वेनस रिटर्न जो ब्लड हमारे पास सुपीरियर वेना की वजह से राइट एट्रियम में आ रहा है, उसकी वजह से जो हमारे पास वेव प्रोड्यूस होगी वो वी वेव है। ये इसने 3 वेव्स बता दी। कौन कौन सी बताई? एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन से ए वेव, वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन से सी वेव, और जो हमारे पास वेनस रिटर्न से ब्लड राइट एट्रियम में आ रहा है उसकी वजह से हमारे पास वी वेव है। द वी वेव इज रिजल्ट ऑफ प्रेशर बिल्ट अप फ्रॉम द वेनस रिटर्न बिफोर द AV valve ओपन अप अगेन। द एक्स डिसेंट इज डिक्लाइन इन प्रेशर बिटवीन सी एंड वी वेव। अब सी और वी वेव के दरमियान जो प्रेशर ग्रेडियंट बनेगा उसको हम एक्स डिसेंट कहेंगे। सी वेव क्या है? राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, और वी वेव क्या है? वेनस रिटर्न। इसके दरमियान जो हमारा बनेगा क्या उसको कहते हैं प्रेशर ग्रेडियंट, उसको हम एक्स डिसेंट कहेंगे, एक्स डिसेंट। बाकी क्या थी? बाकी वेव्स थी, पीक्स थी, ठीक है। अब ये नॉर्मली ए वेव है, सी वेव है, ये हमारे पास JVP आ गई है। ये ए वेव है, ये सी वेव है, ये एक्स डिसेंट है, ये वी वेव है, और ये वाई वेव है, ठीक हो गया। ए वेव क्या है? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। सी वेव क्या है? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। एक्स डिसेंट क्या है? जो प्रेशर ग्रेडियंट हमारा ए और सी के दरमियान बढ़ेगा उसको एक्स डिसेंट कहेंगे, और जो वीनस रिटर्न की वजह से हमारे पास प्रेशर ग्रेडियंट बनेगा उसको हम वी वेव कहेंगे। जो वीनस रिटर्न आया उसकी वजह से जो होगा, ये आपने पिक्चर देखनी है, पिक्चर देख के आपको समझ आ जाएगी। The V wave is the result of pressure built up from venous return before the AV valve open again. The X descent is decline in the pressure between C and V waves.
C and V waves and is thought to be due to pulling down of the atria by ventricular contraction. अब वो कह रहा है कि हमारे पास अगर AV valves इनकम्पिटेंस ऑफ AV valves हो जाएगी ऑन इधर साइड ऑफ द हार्ट, राइट या लेफ्ट साइड, either side of the heart, abolish the X descent on that side, resulting in a prominent CV wave. The Y descent follows the V wave and represents the decline in atrial pressure as the AV valve open. The notch in the aortic pressure tracing is referred to as a incisura. इसको इंस्यूजरा एंगुलरिस कहते हैं हम लोग, इंस्यूजरा जो नॉच बनती है एओर्टिक प्रेशर की वजह से। ये मैं आपको कल पढ़ा दूंगा कि एओर्टिक प्रेशर की वजह से जो हमारे पास इधर नॉच बनेगी, ये हमारे पास एओर्टिक प्रेशर है O और C, ठीक है। इस O और C के दरमियान जो नॉच बनेगी इसको हम इंस्यूजरा एंगुलरिस कहते हैं। ये मैं आपको कल चीज़ क्लियर करवा दूंगा। आज के लिए हमने सिर्फ JVP पढ़नी थी। JVP के अब सबसे मॉर्गन की बुरी बात यह है वो एक की टांग पकड़ है, एक का हाथ पकड़ है, वो एक चीज़ को क्लियर लेके नहीं चल रहा। अब मैंने जिस तरह आपको बताया कि हार्ट साउंड्स होती हैं, S1 होती है, S2 होती है, S3 और S4 पैथोलॉजिकल होती हैं, S1 और S2 फिजियोलॉजिकल होती है। साथ में मैंने आपको JVP पढ़ाई है। JVP नॉर्मली राइट साइड की होती है और ये रेस्ड किस में होती है, ये होती है हमारे पास राइट हार्ट फेलियर में, ठीक है। जब हार्ट फेलियर हमारे पास रेज्ड हो और क्लिनिकली हम चेक करते हैं पेशेंट की विद द हेल्प ऑफ फुट, यानी जो हमारे पास नॉर्मल एक स्केल होता है उससे हम चेक करते हैं कि JVP कितनी रेज्ड है। अगर JVP रेज्ड हो तो इसका मतलब पेशेंट को हार्ट फेलियर है। तो इंस्यूजरा जो है ये एओर्टिक नॉच होती है, ये इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे। The notch in the aortic pressure tracing is referred to as incisura and is said to represent the brief pressure from the transient backflow of the blood into the left ventricle just beyond the aortic valve. ये यानी अब कल की चीज़ है, इसमें हम ये देखेंगे कि इसको हम इंस्यूजरा को कैसे हमने डिस्कस करना है, ये एओर्टा की जगह आगे। अभी फ़िलहाल के लिए आज का हमारा जो मैसेज था वो क्या चीज़ है कि कार्डिक साइकिल क्या होता है, उसमें S1 और S2 हार्ट साउंड्स क्या होती हैं, S3 S4 क्या होती है और JVP पल्स क्या होती है। उसमें A वेव हमने बताया कि एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन है, C वेव जो है वो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शंस है, ठीक है। X डिसेंट जो है वो प्रेशर ग्रेडियंट है। हमारा A और C के दरमियान V वेव क्या चीज़ है, V वेव हमारे पास है राइट एट्रियम में जो वीनस रिटर्न आ रहा है, और Y डिसेंट क्या है जो हमारे पास प्रेशर डिक्रीज़ हो रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है। आज हमने दो चीज़ें पढ़ी, फिर कल इंशाल्लाह हम इसको मज़ीद आगे डिस्कस करेंगे कि डिटर्मिनेंट्स ऑफ वेंट्रिकुलर परफॉर्मेंसेस क्या होंगे। कल मैं आपको बाकायदा ECG कराऊंगा। आज हमने कार्डिक साइकिल पढ़ा है और ये पिक्चर आपने मेमोराइज़ करनी है। इसको हर स्टूडेंट ने अपना ड्रॉ करना है। ड्रॉ में चले इसकी बजाय ना आप ये वाली पिक्चर ड्रॉ करना शुरू कर दें। ये वाली पिक्चर, इसमें हर चीज़ जो है वो उसने नॉर्मल बता दी है। नीचे उसने ECG लिखी है, उसके ऊपर JVP है, उसके ऊपर वेंट्रिकुलर वॉल्यूम्स हैं, उसके ऊपर हार्ट साउंड्स हैं और उसके ऊपर हमारे पास माइट्रल और एओर्टिक वाल के प्रेशर्स हैं। और ये हमारे पास डाइक्रोटिक नॉच आ रही है जिसको हम इंस्यूजरा कहते हैं, ठीक है। एओर्टिक वाल्व ओपन और एओर्टिक वाल्व क्लोज, और उसके ऊपर ये वेंट्रिकुलर लूप्स है। ये वेंट्रिकुलर लूप्स हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। आज मैंने आपको हार्ट साउंड्स करा दी और साथ में JVP करा दी है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। तो आहिस्ता आहिस्ता करके हम इस चीज़ को बिल्टअप करेंगे। तो कल हम फिर वेंट्रिकुलर के डिटर्मिनेंट्स पढ़ेंगे, फिर उसके साथ ही आप वॉल्यूम्स शुरू हो जाएंगे। हार्ट रेट क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, प्री लोड क्या होता है, पोस्ट लोड क्या होता है, यानी जिसको हम आफ्टर लोड कहते हैं। और फिर उसके बाद हमारे पास कॉन्ट्रैक्टिलिटी, वाल्व के रिदम्स, फिर उसके बाद वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शंस, सिस्टेमिक सर्कुलेशन आ जाएगी। और अब ये देखिए अनाटमी आइडली तो सबसे ऊपर होनी चाहिए मगर उसने सबसे आखिर में अनाटमी लिखी है। तो चले हम इसको आखिर में कर लेंगे और इतनी देर में हमारा चैप्टर एंड हो जाएगा। तो ये बस थोड़ी सी चीज़ें हैं, ये इंशाल्लाह हम आहिस्ता आहिस्ता क्लियर करेंगे। आज के लिए हमारी दो चीज़ें थी, एक हमने हार्ट साउंड्स पढ़ी S1 S2 और साथ में हमने JVP पढ़ी। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी था। बाकी फिर इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे ECG और साथ में वेंट्रिकुलर डिटर्मिनेंट्स, और ये हम इंशाल्लाह 3-4 दिनों में ये टॉपिक क्लियर कर लेंगे। थैंक यू सो मच।